अस्सलामुअलैकुम। आपको पता ही है कि मौसम अभी बहुत खराब हुआ है, स्पेशली अगर हम लोग बात डिस्ट्रिक्ट शोपियान की करें जहाँ पे हेल स्टॉर्म भी हुआ है, बहुत सारे बागात का नुकसान भी हुआ है। खतरनाक डोंट लोगन वनकन डिस्ट्रिक्ट शोपियान कन अड़न ज्यादा डोंट पेवन यह अल्लाह ताला दिन माफी अल्लाह ताला कर रहम अल्लाह ताला कर रहम यह डोंट क्या जरूरी तो लिखो कमेंट बॉक्सस में वनकन क्या मौसमी सूरत हालत तुहंदिस एरियास में के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट इसमें बता सकते हो। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा।